कैसे सब, आई होप कि सब अच्छे होंगे। वेलकम टू द चैनल DNZ खान। और जैसे कि आप जानते हैं कि आज का जो व्लॉग है वो स्पेशल डे पे है, क्योंकि आज नेशनल डे का लास्ट डे है और आज होने वाला है खोबर में एयर शो, जो कि मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस होगा और बहुत से लोगों का एक्सपीरियंस है, बहुत से लोगों का ड्रीम भी होता है कि जाके हम देखें, बट टाइम किसी के पास नहीं होता और कुछ लोग ट्रैफिक में ही फंसे रह जाते हैं। तो इसीलिए अपन निकले हैं 2 घंटे पहले, 2 बजे निकले हैं और टाइम से पहुँच जाएँ ताकि जगह मिल जाए फ्रंट पे, क्योंकि अगर आपको आगे की जगह नहीं मिली तो फिर बेकार है देखना, क्योंकि आपको पीछे से कुछ दिखता ही नहीं और लास्ट टाइम गए तो ट्रैफिक में फंसे रह गए। तो अभी हम लोग जा रहे हैं वहीं पे और दानिश भाई भी हमारे उधर ही आ रहे हैं। वो हासा में थे तो वो बोले कि तुम पहुंचो, हम भी पहुंच रहे हैं, तो वो भी रास्ते में हैं और उनके साथ एक ट्रेजेडी भी हो गई, वो हम आगे बताएंगे आपको क्या हो गया। तो हमें लग गई थी भूख अभी, तो यहाँ से ले लिया है सैंडविच और सैंडविच लेते लेते अपन जा रहे हैं, क्योंकि खाते खाते जाने, क्योंकि भूख लगी, लेट सो के उठे थे तो टाइम नहीं मिला कुछ खाने पीने का। तो अभी गाड़ी में ही खा लेंगे और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह वहीं पे और धमाल मचाना। आज हमको अपने स्टोर में अपनी चीज के लिए पे करना पड़ता है।
2 घंटे पहले आ गए, इंतज़ार किए थे लेकिन मज़ा आया दोस्त। क्यों आ गए? नंबर 2 घंटे वो अपने साथ गए। माशाल्लाह। तो अभी अपन लोग यहाँ पे रात हो चुकी है क्योंकि हम लोग आए थे सीट से गाने के लिए पहले ही आ गए थे। और जो शो था वो मतलब अमेजिंग रहा, मतलब पैसे वसूल वाले कहते हैं, पैसे वसूल वाले शो था। तो अभी यहाँ हो गई रात और अपन वेट कर रहे हैं जाने का। तो दानिश भाई आए थे और मिले भी नहीं चले गए क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा रश है, तो मिलना नहीं हो पाया। ऐसे ही बैठा रहा। तो बाकी लोग हमारे साथ हैं। ये मिस्टर आवे हैं जो फ़ोटो सेशन कर रहे हैं, और ये मिस्टर आफ्ताब हैं जो फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो यहाँ से अपन निकलेंगे अब क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है। हम तो आए 2 बजे और अभी बज गया 6। लेकिन यार शो सही है ना भाई, कैमरामैन भी आपका अच्छा है ना। अमेजिंग, यानी कुछ कह नहीं सकते, मतलब अनएक्सपेक्टेड था, अनएक्सपेक्टेड था। तो हम यहाँ से अब निकलेंगे और पेट पूजा करेंगे, खाना खाएंगे। तो यहाँ पे कुछ लोग आ जा रहे हैं तो, और बस अब निकलेंगे यहाँ से। अभी हम लोग आ गए थे मैक्स, वहाँ से निकल के, और अभी अपन कर रहे हैं थोड़ी शॉपिंग। इसके बाद अपन जाएंगे नेस्टो, फिर वहाँ भी थोड़ी बहुत शॉपिंग। यहाँ पे शॉपिंग हो गई है दहरान मॉल में, और ये टॉयलेट में है। टॉयलेट में अभी सबके सब नाटक कर रहे हैं, ड्रामेबाज। तो अपन लोग अभी दहरान मॉल में हैं और अपने साथ एक ट्रेजेडी हो गई। ट्रेजेडी ये हो गई कि ऑफर के चक्कर में अपने लग गए। तो सस्ते माल के चक्कर में अपन क्या ले लिया अभी अपन उठाए, मतलब यहाँ पे ऑफर लगा हुआ था 27 में 2, ठीक है। बट अपन ने जब उठाया काउंटर पे गए तो वहाँ थी लड़की, तो लड़की थी तो बताई कि इस पर ऑफर नहीं है। तो अभी तो मतलब अपने पोपट हो गया, तो इम्प्रेशन दिखाने के लिए लेना ही पड़ गया। तो ये ज़रा सा अपने साथ ट्रेजेडी हो गई। तो यहाँ पे अपन के आज का दिन बन गया हमारा। यस एग्जैक्टली, आज की जो ट्रेजेडी थी वो ऐसे कहते हैं ना कि मतलब कभी कभी दिखावे के चक्कर में आदमी के लग जाते, तो वही सीन अपने साथ हुआ एग्जैक्टली आज। Yeah, bring you up.